अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हकीम यासर फ़ात। मेरा आज का मौजू खांसी के बारे में है। जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन के बटन को दबा दें ताकि मेरी तमाम वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। खांसी एक हरकत जो आलाते तनफ़ुस ख़ास तौर पर फेफड़ों की तकलीफ़ दे मादे को दूर करती है। दर हकीकत खांसी एक अलामत मर्ज़ है जो आलाते तनफ़ुस की बीमारियों में पैदा होती है। वजूहात: सर्दी लगना, दायमी नज़ला व ज़ुकाम, गर्दो गुबार, गर्म व सर्द हवा, धुआँ, मुर्का बुखार, नज़ला, वबाई, खसरा, नमूनिया, अमराज़ क़ल्ब, अमराज़ आलाते तनफ़ुस, मैदा व जिगर, वर्म गुर्दा और बाज़ दफ़ा वबाई तौर पर फैल जाता है। खांसी की दो बड़ी अक़साम है, खुश्क व तर्क। खुश्क खांसी दस्तके से होता है और अगर तवज्जो से इलाज न किया जाए तो फेफड़ों में ज़ख़म पैदा होने का ख़तरा होता है। तर्क खांसी अक्सर बूढ़ों और बच्चों को मौसम सरमा में होती है और सफ़ेद जर्दी मैल बलगम निकलता है। अगर इस तरह तवज्जो ना दी जाए तो यह अर्ज़ा पुरानी खांसी में तब्दील हो जाता है। ये इसकी अलामात है। इलाज: इसके लिए ख़ास हर्बल प्रोडक्ट लेकर आया हूँ। इसमें यह है, सुबह नहा मुँह और रात को 1 कप गर्म पानी में शहद मिला कर दे मरीज़ को। इसमें पहली प्रोडक्ट है लौके खांसी। आधा कप नीम गर्म पानी करके छोटा चाय का चम्मच सुबह और शाम को नीम गर्म पानी मिलाकर ये पीना है। इसमें दूसरी प्रोडक्ट शरबत है कफनॉल, 2-2 चम्मच सुबह दोपहर शाम ये पीना है। अगर खुश्क खांसी हो तो गर्म पानी में इस्तेमाल करें। इसको कुछ अर्से मुसलसल इस्तेमाल करने से हर किस्म की खांसी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो जाती है। परहेज़: सर्द बादी अशिया, देर हज़म अशिया और बलगम पैदा करने वाली चीज़ों से बचें। सर्द हवा से बचें, ठंडे पानी ना पिएं। कोल्ड ड्रिंक, चावल, पराठा, आलू गोभी से परहेज़ करें। ग़िज़ा में मूंग की दाल, गोश्त का शोरबा, देसी मुर्गे की यखनी, बकरे की यखनी वगैरह इस्तेमाल करें। दूध हज़म ग़िज़ा दें। सुबह शाम नीम गर्म पानी में शहद मिला कर दें। जो लोग मुझसे मशवरे और इलाज के लिए रब्ता करना चाहते हैं, मेरे कॉन्टैक्ट नंबर नोट फरमा लें। 0303 8701 व्हाट्सएप नंबर 031062468830। जो लोग दूसरे शहरों में रहते हैं वो डाक और TCS के ज़रिए भी मेडिसिन इस्तेमाल मंगवा सकते हैं।